है गाइज गुड मॉर्निंग वेलकम बैक टू माई न्यूअर व्लॉग आई होप कि आप सब लोग ठीक हो गए गुड मॉर्निंग जय श्री कृष्णा उसी के साथ सुबह के बज चुके साढ़े दस और मॉर्निंग हो चुकी है बुढ़िया गुड उसी के साथ आज का ब्लॉग स्टार्ट करते हैं तो भाई कल काफी सारे लोगों की बहुत सारी कॉमेंट आई उसके बारे में बाद में बात करेंगे पहले सभी को मिल लेते हैं तो इधर देख लीजिए सुबह सुबह में हमारा दूध गर्म हो रहा है गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग जय श्री कृष्णा तो देख लीजिए इधर हमारा दूध गर्म हो रहा है और मकई का क्या बनाने वाले है? पानी में गर्म कर दिया आ, है दाना जो। बनाना क्या है बना थी। तो भाई हाँ। तो मकई के भाए दाने भाए खाने भाए के, भाए के लिए, लिए, लिए इस तरह से कौन बॉईल करता है बताइए चलिए तो पानी में कुकर में बॉईल कर देना ऐसा है तो देख लीजिए भाई कुकर में क्या होता है कोई भी सब्जी आप पकाते हो ना तो उसका न्यूट्रल जो होता है ना वो सब फट जाता है उसलिए उसकी कोई मिठास अच्छी नहीं आती लेकिन अभी की लेडीज समझती ही नहीं जल्दी खाना बनाने के लिए कुकर में क्यों पकवा लेते हो आप तो क्या के काम करते तो तो क्यों है। बाकी आप ट्राई करना एक बार कोई भी दाल ऐसा सब कुछ बनाना कुकर में नहीं तपेली में बनाना और कुकर की दाल खाना उसमें बहुत सारा डिफरेंस होगा उसमें भी आप सुल्ले पे खाओगे ना तो उससे ज्यादा अच्छी मिठास आएगी और गैस में तो इतनी सारी मिठाई रहती ही नहीं है तो इस साइड देख लीजिए दूध गर्म होने को लग गया है और इधर देख लीजिए बहुत विंटर की अच्छे से आने लगी है और अभी मकई की सब्जी बनने वाली है दोपहर को ऐसा है तो भाई मकई की सब्जी ऐसा सब कुछ बनने वाला है और इधर देख लीजिए क्या बोलना चाहते थे मम्मी पहले तो गुड मॉर्निंग जय श्री कृष्णा पानी मा है। में बोईल हो जाएगी और इधर देख लीजिए मम्मी मकई को परोड़ते हुए तो तो मुमरा के लाडु कब बनाने के बेहतर अच्छे नहीं है तो नहीं बनाना है। ना आज काल मा, मा। तो एक दो दिन में मुमरे के लड्डू की रेसिपी देने को आएगी आज ग्यारह तारीख हो गई है की बारह तारीख है आज कितनी तारीख है से खबर रविवार तो आज गुरुवार है ना तो दो पेर को आपको क्लासेस में भी जाने का है तो देख लीजिए भाई सब कुछ खाने का बन रहा है और कल की कमेंट के लिए थोड़ी सी पैरों को मेरे को कमेंट देखनी पड़ेगी कल की कमेंट मैंने पढ़ी थी लेकिन मैं भूल गया हूँ और सुबह सुबह में मैंने एक बहुत अच्छा सा जोक्स देखा है तो वो आपको दिखा पहले सुना देता हूँ या पहले नहीं पहले कमेंट पढ़ लेते फिर आपको जोक सुना में, में तो काफी सारे लोगों ने रोहित भाई को विश किया है हैप्पी बर्थडे लिख के तो उन सभी लोगों को थैंक यू बोलते बोल देते दे, बोल दे दे और संजय भाई बोसोमी ने ऐसी कमेंट मारी है कि भाई हमने जो लाल के बारे में बात की थी बच्चे की तो वो ऐसा बोल रहे थे कि प्रेगनेंसी के टाइम पे आपको जो भी मन हो ना वो खा लेना चाहिए

तो ऐसी कमेंट मारी है और चलिए अभी वो तो हाँ और जो कमेंट क्या आई थी आज जो मैंने बोला था कमेंट तो बदली ये संजय भाई ओ सोमी ने लिखा था अभी दूसरी एक मेरा जो, जो जोक्स सुबह सुबह आया है न, वो ना वो आपको सुन पे एक जोक्स आया था सुबह में मैं फेसबुक खोल रहा था ना तो उसमें आया था तो मंदी है तो मगन अड़द्या फ्लेवर की अगरबत्ती लेके आया है और रोज सुबह शाम अगरबत्ती करता है तो शेरी में और अड़स पड़ोस में क्या होता है कि ये लोग हर रोज अड़दिया दाब रहे हैं तो जिन लोगों को समझ में आया होगा उसको बहुत मजा आया होगा तो आप क्या कहना चाहते हैं इसके ऊपर फ्लेवर ने अगरबत्ती लाए तो आजू बाजू वर्न बनाया तो ऐसा है तो चलिए दूध गर्म हो गया ठंडा होते उससे पहले पी लेते हैं फिर रोहित भाई के कल कॉमेंट के बारे में बात करेंगे और न्यूज़ में क्या है वो सब देख चुके हैं दोपहर के एक और लंच करने के लिए आ चुके हैं तो देख लीजिए भाई जैसे कि आपको बताया था वैसे लंच में बनाई हुए मक्का की रोटली और ग्रीन स्लाड सब लोग खाने के लिए बैठ चुके हैं और पापा नीचे रोहित को बुला रहे फोन निकाला लेकिन रोहित आ गया तो चलो सब लोग खा लेते हैं शाम के साढ़े पांच और आ चुके हैं घर पे तो चलिए देखते हैं मम्मी क्या कर रहे हैं मम्मी जैसा हमने बोला है वही कर रहे हैं क्योंकि रोहित भाई ने आके बोला चाय पीने की है तो मम्मी ने चाय बनाने के लिए चालू कर दिया है और क्या है मम्मी अभी भजन नहीं गाना है तो चलिए चाय बना के हम खा लेंगे फिर मम्मी का अयोध्या राम आ रे उसपे कुछ भजन बनाया हुआ है मम्मी ने तो वो वाला भजन हम सुनेंगे और आपको सुनाएंगे क्योंकि शाम के साढ़े पांच और आ चुके घर पे तो चलिए देखते हैं मम्मी क्या कर रहे हैं मम्मी जैसा हमने बोला है वही कर रहे है क्योंकि रोहित भाई ने आके बोला चाय पीने की है तो मम्मी ने चाय बनाने के लिए चालू कर दिया है और क्या है मम्मी अभी भजन नहीं गाना है तो चलिए चाय बना के हम खा लेंगे फिर मम्मी का अयोध्या राम आ रहे उस पर कुछ भजन बनाया हुआ है मम्मी ने तो वो वाला भजन हम सुनेंगे और आपको सुनाएंगे तो भी। की नाश्ता करने के लिए बैठे और घर की सारी लाइटों चली गई है तो अभी मम्मी का भजन लेने में आएगा तो लेना ही पड़ेगा लाइट नहीं है तो थोड़ा रिजल्ट बहुत कम आएगा फिर भी हो सकेगा इतना ट्राई करेंगे अच्छा लेते तो मम्मी का ऐसा कहना था कि भाई सभी जगह से बड़ी बड़ी अगरबत्ती जा रही है सभी जगह से जगह से नगारे सब कुछ जा रहा है अयोध्या के लिए तो मुझे भी एक भजन गाना है राम के लिए જો બાવીસ તારીખ કો પ્રાણ પતિષ્ઠા હે તો ચલિએ મમ્મી કા ભજન લે ભજન લઈને આવી ગયા છે આજે રામ ભગવાન નું બાવીસ તારીખે પ્રાણ પટિષ્ઠા છે તો મમ્મી કે મારે ભજન ગાવું છે તો એક નવું જ ભજન લઈને આવ્યા છે અને તમને જો આ ભજન ગમ્યું હોય તો કોમેન્ટમાં બધા જય શ્રી આમ લખી દેજો અને શેર કરી દેજો તો ચાલો મમ્મી કેનું ભજન છે

गर्भवती लावेसे, राम अयोध्या वागेसे, सलो अयोध्या वागेसे, शेर शेरोति भक्तो यावेसे, मोटा मोटा दि लावेसे, राम अयोध्या मा शरण से सलो अयोध्या माँ वागे से देश विदेश थी भक्त से मोटा मोटा नगारा लावे से मोटा मोटा नगारा लावे से सलो अयोध्या संघ वागे अयोध्या तो में सब लोग आ रहे देश विदेश से और बड़ी बड़ी अगरबत्ती और सब कुछ जा रहा है उस पे मम्मी ने थोड़ा बहुत गीत अपने स्टाइल में गाया था तो ये गीत आपको ये भजन आपको कैसा लगा वो कमेंट में जरूर लिखना और ऐसे ही जो आपको भजन हर रोज सुनने हो तो कमेंट तो करते रहना तो बधाई गरबाना लगन भजन धूम की तो आपको कौन सा गीत सुनना कौन सा भजन सुनना है लगन का सुनना है शादी का सुनना है जो भी सुनना है वो कॉमेंट कर कॉमेंट करना तो आई दोनों एक ही होता है लेकिन हिंदी गुजराती में ऐसा हो जाता है मम्मी को गुजराती आता है और मेरे को हिंदी में बोलने की तय हो चुकी है तो ऐसा होता है तो जिन भी आपको जो भी सुनना हो भजन या सॉन्ग या शादी का पटाना बटाना तो मम्मी के पास कभी कभार कभी कभार लेंगे मम्मी को बोलेंगे कि हमारे लिए थोड़ा सा गादो हमारे सब्सक्राइबर के लिए तो चलिए गाइस तो भी फिलहाल पावर चला गया है तो भी देखते हैं आगे का व्लॉग हो पाएगा या ना ना हो पाएगा और क्या करते हो वो चली गई थी और लाइट आ चुकी है और काफी दिनों से कॉमेंट आ रही थी कि भाई રાત કા રૂટીન થોડાસા શેર કરો તો આજ આપન શેર કરે તે સોનલ ભી આ ચુકે બજે આયી છ હોસ્પિટલ ગયા પૂછપરછ કરવાની સાડા પાંચ થઈ ગયા પછી રિક્ષા રિક્ષા મિલને અડદાળ બન રહી રાત કે ખાને લી રોટલા બનતા હૈ और पप्पा रोहित सोनल सब लोग भाखरी खाते हैं मैं अकेला सिर्फ रोटला खाता हूँ तो ये है उसके बाद खाने खाने के बाद हम नौ साढ़े नौ बजे टीवी देखेंगे उसके बाद सब लोग अपने अपने मैं बाहर बैठने के लिए जाता हूँ सब लोग अपने अपने हिसाब से कुछ ना कुछ करते रहते हैं फिर ग्यारह साढ़ा ग्यारह बजे सो जाते हैं तो इतना ही हमारा नाइट का रूटीन है तो अभी वीडियो इधर ही एंड कर देते हैं आई होप क्या आपको वीडियो अच्छा लगा होगा अच्छा लगा है तो लाइक करके शेयर कर दो कमेंट करके सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले कर दो कल मिलेंगे आठ बजे कुछ नए कंटेंट के साथ जब तक न्यू वीडियो नहीं आता है तब तक, तक वीडियो एंजॉय करो थैंक यू फॉर वॉचिंग वंदे मातरम बाय